हेलो विवान में गायतरी हाउ टू मिग भाई गायतरी में आप सभी का ज्वागत करती हूँ और आज आप लोग के लिए लेकाई हूँ टेस्टी यमी ज़ट पर तयार होचने वाली वेजी टेवल मसाला मेगी की रेसिपी वैसे तो आपने मसाले के साथ जो मेगी मसाला होता हूँ उसके साथ मेगी की रेसिपी बनाई होगी लेकिन आज मैं वेजी टेवल के साथ बना रही जो हैल्दी भी है साथ में टेस्टी भी बहुत है तो चलिए देखते कैसे बनाना है आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगी जिसकी नहीं मेरे चैनल को सब्सक्राइब न malfry कर लिजिए तो चलिए बनाना है स्टार्ट करते है आपर मैंने लिया है पेन गेज के पर रख दिया है और फ्लेम को अन कर दिया है बिल्कुल लो फ्लेम पे रख रखा है इसमें डाल दिया है मैंने half spoon जो होता ना वो भर के तेल डाला याने half spoon डाला है यहाँ पर मेगी को मैंने पहले से boil करके और ठंडे पानी से दो के रख लिया था यहाँ पर oil गरम हो गया है तो वन चिली चॉप करी वी डाल रियू में इसी के साथ यहाँ पर half cup cabbage डाल रियू चॉप कर रहा हुआ यहाँ पर मैंने half यी मैंने capsicum लिया है वो डाला है इसी के साथ इसमें में one onion डालूंगी अच्छे से इनको डाल के mix करके इनको थोड़ा सा soft होने तक पकाएंगे नमक आप अपने taste recording डाल सकते हैं मैंने मेगी को जो boil करा था उसमें पर मैंने नमक डाला था साथ में जो मेगी मसाला होता न उसमें भी नमक रहता है और जो हम दूसरे ingredient आइड करेंगे उसमें भी थोड़ा बहुत नमक रहेगा तो देख रहेए रेसिपी को आगे तक तो यहां आप देख रहे हैं vegetable soft हो चुके हैं तो बस इसमें add करेंगे हम तमाटर तो यहां पर मैं एक medium size का तमाटर chop करी हूँ वो डाली हूँ तमाटर में starting में नहीं डाली थी क्योंकि मुझे तमाटर को जाद़ नहीं पकाना है यहां पर इसके बाद इसमें डाल देंगे हम जो मेगी के मसाला होता है वो डाला है तो मैंने दो पेकेट मेगी मसाला डाला है क्योंकि मैंने दो पेकेट मेगी ली है तो बस यहां मसाल डालने के बाद इसमें हम टेस्के कॉर्डिंग चिली सॉस डाल देंगे और चिली सॉस अ और उसको ठंडे पानी से अच्छे से धो लीजिए ताकि जो भी इसमें चिकनाट है वो नहीं रहे और मेगी खिली-खिली बने तो बस यहां पर इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं और नमक आप चाहे तो अपने टेस्के कोडिंग डाल सकते हैं क्योंकि इसमें मैंने चिली स सर्व कर यह यहांपर मेगी मैने बाउल में ले लिए ह और इसके पर डाल डेती हैं में टमाट्र साउस बहुत ही टेस्टी लगता है टमाट्र सौस्क शिलीग तब बाइगं को